नमस्कार, मैं डॉक्टर रत्नेश। आपका स्वागत है आपके अपने होम्योपैथी चैनल बीएनएस होम्योपैथी पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गले में झिल्ली पड़ जाने के कारण होने वाले क्रूप खांसी मेम्ब्रेनस क्रूप में बहुत ही अच्छा काम करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, गले में झिल्ली पड़ जाने के कारण होने वाले क्रूप खांसी मेम्ब्रेनस क्रूप में जब गले में श्लेष्मा की झिल्ली फंस जाए, खींचने से धागे जैसा लंबे तार की तरह बने और आसानी से न निकल पाए, तो होम्योपैथिक मेडिसिन कालीबाई बहुत ही अच्छा काम करता है। 30 पोटेंसी में कालीबाई 30 2 से 3 बूंद या 4 से 6 गोली की मात्रा में दिन भर में 3 से 4 बार स्थिति और आवश्यकता अनुसार प्रयोग करने से गले में झिल्ली पड़ जाने के कारण होने वाले क्रूप खांसी मेम्ब्रेनस क्रूप और संबंधित लक्षणों में बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। ये दवा होम्योपैथिक मेडिसिन कालीबाई होम्योपैथिक चिकित्सक, होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर 30 ml के पैक में लगभग 100 रुपए की कीमत में आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये था गले में झिल्ली पड़ जाने के कारण होने वाले क्रूप खांसी मेम्ब्रेनस क्रूप और संबंधित लक्षणों में बहुत ही अच्छा लाभ करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन कालीबाई। दोस्तों, आशा है वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।